है हमारा सर्दी जुकाम और खांसी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नॉर्थ इंडिया में इस समय कड़ाके की ठंड पड़ रही है और हमारे छोटे बच्चे और बूढ़े जो हैं उनको कभी कभार सर्दी लग जाती है। का नुस्खा नंबर 1 है तुलसी, अदरक, लौंग और इलायची। जी हाँ दोस्तों, इन चारों चीजों को थोड़ा थोड़ा आप एक पानी में डालकर उबाल लें और उसका काढ़ा बना लें। उस काढ़े को नियम अनुसार सुबह शाम दोपहर थोड़ा थोड़ा लें। इसकी चाय बना के लें तो आपको बहुत अच्छा आराम मिलेगा दोस्तों। दूसरा नुस्खा दोस्तों ये है कि कुछ लोगों के नाक वगैरह बंद रहती है दोस्तों, वो कपूर डाल के पानी में उसकी स्टीम ले सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, स्टीम ले सकते हैं जो बहुत ही फायदेमंद होती है दोस्तों। उससे उनका नाक भी खुला रहेगा और गला भी साफ रहेगा। इससे आप बच्चों को भी दे सकते हैं और बूढ़े भी ले सकते हैं दोस्तों। हमारा नुस्खा नंबर 3 है जो कि एक मेडिसन है, दवाई है और आप डॉक्टर की परामर्श के बिना ना लें, वैसे आप ले सकते हैं। उसे कहते हैं सीतोपलादी चूर्ण। दोस्तों 1 चम्मच सीतोपलादी चूर्ण को 5 चम्मच शहद में मिलाएं और उसकी एक चटनी बनाएं और थोड़ी थोड़ी चटनी जो है आप दिन में लें, थोड़ी थोड़ी, और आपको बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा। और मुझे लगता है कि परहेज भी इस पे बहुत ज़रूरी है। तो घी चिकनाई वगैरह से परहेज करें, ठंडा पानी ना पिएं और खट्टी चीज़ें ना खाएं, तो आपको बहुत ही आराम मिलेगा। तो दोस्तों धन्यवाद आपका बहुत बहुत।